जंगल की सुबह, गधे और कौवे की दोस्ती। अरे कौवे भाई, आज जंगल की हवा में एक अजीब सी मीठी खुशबू है। लगता है आज अगर कुछ शरारत नहीं की तो तुम्हारा दिन बर्बाद हो जाएगा। कल बाघ ने कहा था कि मैं मूर्ख हूँ। मूर्ख? मैं? गधा मतलब बुद्धि की महिमा। आज मैं ऐसा काम करूंगा कि पूरा जंगल चिल्ला उठेगा, गधे राजा अमर रहें। तू मेरा दाहिना हाथ, मैं तेरा बायां कान, अगर हम साथ हों तो पूरा जंगल घूम जाएगा। चलो, आज बाघ और लोमड़ी को ऐसे फंसाते हैं कि वे जंगल में मुंह न दिखा सकें। उन्हें लगता है कि सिर्फ उनमें ही बुद्धि है, पर उन्हें पता नहीं, हमारे दिमाग में एक अजीब सी आग लगी है। तू आसमान से खबर देगा, मैं जमीन पर नाटक का इंतजाम करूंगा। आज मैं उन्हें हंसी की गाड़ियां बनाऊंगा, वे जंगल में धक्का मुक्की करते हुए घूमेंगे। मैं उनका घमंड ऐसे तोड़ूंगा कि बाघ दहाड़ना और गाना भूल जाएगा, और लोमड़ी रोते हुए हंसेगी। चलो कौवा, शुरू हो जाए बुद्धि का खेल। तू गधा नहीं, पूरा बौद्धिक बम है। बाघ आज दहाड़ना बंद कर देगा, लोमड़ी डर के मारे पूंछ मरोड़ेगी। वो हमें जंगल में सबसे बेवकूफ समझते हैं। आज देखेंगे किसके दिमाग में कितने पेंच हैं। मैं आसमान में उड़कर उनके दिमाग में खबरें डालूंगा, मानो वो खुद अपने ही जाल में फंस गए हों। तू बस नाटक करेगा, मैं काका कहते हुए ढोल बजाऊंगा। बाघ सुनेगा, सोचेगा कि खबर आ गई है, दरअसल जाल आ गया है। तू एक बार पलक झपकाएगा तो समझ जाऊंगा, बेवकूफी का दौर शुरू हो गया है। तू गधा है तो मैं जंगल का न्यूज चैनल बन जाऊंगा का टीवी। और अगर आखिर में वे दौड़ गए तो मैं इसका सीधा प्रसारण करूंगा, बाघ लोमड़ी दौड़। चलो कौवा, आज जंगल हंसी से कांप उठेगा। जोश अब और बर्दाश्त नहीं होता। आजकल जंगल में कौवे और गधे इतना हंस रहे हैं कि मेरी शाही शान चली गई है। कल एक हिरन आया और बोला, श्रीमान बाघ, क्या अब आप हास्य कलाकार बन गए हैं? मैं यह अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं राजा हूँ, मैं भय हूँ, मैं आतंक हूँ। आज मैं गधे को ऐसा सबक सिखाऊंगा कि वह अपना नाम ही भूल जाएगा। आज उसके ही हो गाने की जगह उसे आहा आहा सुनाई देगा। तुम उन्हें फंसाओ, मैं उन्हें पकड़कर खा जाऊंगा। मेरे पेट में हंसी के लिए जगह नहीं है, लेकिन गधों के लिए जगह है। मैं कहूंगा, गधे गाना गाओ, और फिर एक ही निवाले में बात खत्म हो जाएगी। चलो, आज हमारा नाम होगा बुद्धिमान बाघ और लोमड़ी संघ। आज कौवों और गधों की मूर्खता का इतिहास खत्म हो जाएगा। बाघ भाई, आप बहुत अच्छे वक्ता हैं। आपकी बात सुनकर मुझे हंसी आती है। लेकिन मैं कहता हूँ, उन्हें पकड़ने के लिए आपको अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करना होगा, ताकत का नहीं। वे बहुत चालाक हैं, एक बार उन्होंने मिर्च की टोकरी से हमारी नाक जला दी थी। इस बार हम उनसे मिठाई चुराएंगे, लेकिन उन्हें पता नहीं चलेगा। आप उन्हें डराएंगे, मैं एक कहानी गढ़ूंगा, बाघ का जादुई दूध। वे सोचेंगे कि ये दूध पीने से उनकी बुद्धि बढ़ेगी, और हम उस दूध में मिर्च पाउडर मिला देंगे। जब वे इसे पिएंगे तो उनके चेहरे लाल हो जाएंगे और गुब्बारे की तरह फूल जाएंगे। फिर आप कहेंगे बुद्धि बढ़ गई है, उनके चेहरे भी। जब उनके कान, चेहरे और आंखें सब लाल हो जाएंगे तो हम हंसेंगे और ताली बजाएंगे। चलो, शुरू हो जाए अके का खेल। आज जंगल हंसी का मैदान बन जाएगा। कौए भाई, आज एक विचार मन में आया। हम उन्हें बताएंगे, हमें जादुई केला मिल गया है, वह जो केला खाते ही गले में सुर लाता है। बाघ गाना नहीं चाहता, पर उसे घमंड है, वह कोशिश करेगा। तुम आसमान में उड़कर गाओगे, कोय कोय, गधे का जादुई केला। मैं बैठूंगा और अभिनय करूंगा, उसके मुंह में केला, आंखों में धुआं, गले में नाटक। वे सोचेंगे कि गधे ने सचमुच गाना सीख लिया है। फिर जब बाघ केला खाएगा तो केले में हरी मिर्च का रस होगा। उसका गला इस तरह जलेगा कि वह दहाड़ और गीत में फर्क नहीं कर पाएगा। फिर मैं कहूंगा, देखा, बाघ की धुन आग है। जंगल में सभी लोग हंसेंगे और जमीन पर लौटेंगे। वाह, तुम्हारे दिमाग में जो बुद्धि है, उससे उल्लू भी जल उठेगा। बस याद रखना, जब मैं काका कहूंगा तो जाल खुल जाएगा। अगर बाघ रोएगा तो मैं कहूंगा कि वह गा रहा है। अगर लोमड़ी भाग जाएगी तो मैं कहूंगा कि वह नाच रही है।
पूरा जंगल देखेगा। बुद्धिमत्ता का खेल चल रहा है। जब तुम केला दोगे तो थोड़ी सी मिर्च और खूब हंसी। जब वे चिल्लाएंगे तो हम कहेंगे वे ऊंची आवाज में गा रहे हैं। आज पूरा जंगल नए गाने का नाम सुनेगा, बाघेर मिर्ची राग। तुम गाओगे, मैं हंसूंगा, जंगल कांप उठेगा। और अंत में वे कहेंगे हम तो कौओं और गधों के जीवन भर के शिष्य हैं। गला जलता है, अरे बाप रे, ये कैसा केला है। मेरे चेहरे पर तो आग लग गई है। गाने की बजाय मुझे लग रहा है जैसे मैं ज्वालामुखी बन गया हूँ। लोमड़ी, तुम कहाँ चले गए? मेरी जीभ बाहर निकल रही है। वो गधा मुझ पर हंस रहा है। मुझे उसकी हंसी रोकने के लिए कुछ करना होगा। लेकिन अगर अभी मुंह खोला तो आग निकलेगी। मुंह में मिर्च, पेट में हंसी और दिल में शर्म। अब अगर कोई बुद्धिमान बाघ कह दे तो मैं रो पड़ूंगा। मैं राजा से गधे का शिष्य बन गया। अरे कौवा, तुम तो पूरा काला जादू कहो। नाक लाल, आंखों में आंसू, अरे मेरे जंगल, क्या अनुभव था। मैंने सोचा था कि शहद खाऊंगा, पर मिर्च का तूफान आ गया। अब मेरी आंखों से पानी आ रहा है और कानों में धुआं। बाघ भाई, तुम नाच रहे हो, मैं गा रहा हूँ, कौवा हंस रहा है, जंगल का सर्कस शुरू हो गया है। वो गधा ऐसे नाच रहा है मानो उसके पेट में भी हवा घुस गई हो। अरे कौवे, अगर तूने एक और का किया तो मैं नदी में कूद जाऊंगा। अब मुझे समझ आया, गधा असल में बेवकूफ नहीं है, वो तो दिमाग की मशीन है। आज से मैं उसका शिष्य हूँ और तू उसका गुरु। जंगल के इतिहास में पहली बार बाघ और लोमड़ी बेवकूफ हो गए हैं। चलो भाई, शर्म से गड्ढा ढूंढो, गधे और कौवे की जीत हो। देखो कौवे भाई, बाघ बुद्धि की आग से नाराज है। उनकी गंभीरता चली गई है, अब हंसी ही उनका मुखौटा है। आपसे अगर कोई बेवकूफ गधा कहेगा तो मैं कहूंगा बुद्धि का भाई। आज जंगल ने सीख लिया है, ताकत नहीं, हंसी ही असली राजा है। बाघ दहाड़ना भूल गया है, लोमड़ी हंसी है, हम जीत गए। अब चलो एक नया गाना बनाते हैं, जंगल का मूर्ख उत्सव। जहाँ सब हंसेंगे, किसी को शर्म नहीं आएगी। हम जंगल के हीरो होंगे, हंसी के बादशाह। तुम काका गाओ, मैं ही गाऊं, जंगल हमारी हंसी से गूंज उठे। यही तो असली खुशी है ना कौवा भाई? तुम सही कह रहे हो गधे भाई। आज का दिन इतिहास में लिखा जाएगा। बुद्धि के राजा गधे और उसके सलाहकार कौवे ने जंगल को बचाया। वे ताकतवर थे, पर हम मजाकिया थे। वे डरावने थे, हमने हंसी दिखाई। ये हंसी पूरे जंगल में फैल जाएगी। बाघ नाचेगा, लोमड़ी भी ताल ठोकेगी। तुम गधे हो, पर तुम बुद्धि के चैंपियन हो। मैं राजनेता हूँ, पर तुम कौवा हो। चलो, पूरे जंगल में घोषणा करते हैं, आज से मूर्ख का मतलब बुद्धिमान है। और अगर कोई पूछे कि मुझे किसने सिखाया, तो मैं कहूंगा कौवा और गधा, जंगल के हंसी के शिक्षक। अब आओ, जंगल के पेड़ों को भी हंसने दो। अंतिम पाठ, बुद्धि और हंसी जब ये दोनों एक साथ आते हैं तो सबसे भयानक भी हार जाते हैं। कौवे और गधे ने साबित कर दिया कि मूर्ख का मतलब असल में सबसे चतुर होता है।